एक जरा ब्याग मा बस्नुपर्छ, एउटा गाडी जान्छ नि, अर्को गाडी हेलो न भाइ, लक छ लक। एकजना पसिहाल्छ त्यहाँ, अझ एकजना पस, अझ एकजना हुन्छ खबर आई थी कि कुछ लोग अपनी मारुति वैन में कोडीन फॉस्फेट वाला बेस जो कफ सिरप है वो लेके आ रहे हैं। तो हम लोगों ने नाका लगाया हुआ था, वहाँ पे हम लोग को 3 लोगों को पकड़ा। हम लोगों ने मनीष लिप्चा है नाम उनके, जो बंगलो के हैं, अराउंड 46 ईयर्स ऑफ एज। इसके अलावा दीप राणा एंड पेमा तमंग, दोनों आपके ब्रह्मपुर एरिया के ही हैं, एंड दोनों को एज अराउंड 43-27 इस टाइप से है। तो ये लोग आ रहे थे एंड इनके पास से हम लोग को कफ सिरप मिला एंड हम लोग ने नेसेसरी एक्शन जो लेना था वो लिया और एनडीपीएस एक्ट में केस किया है। एंड ये ऐसा है कि कल हमने ये पकड़ा है, इसके पहले अराउंड 10-12 दिन में हम लोगों ने और भी बहुत सारे कफ सिरप, नकलबारी एंड खरीबारी पकड़ा है। अराउंड 12 सितंबर को हम लोगों ने 141 बॉटल ऑफ कफ सिरप पकड़ा था। एक आदमी को अरेस्ट भी किया हमने उसमें, शायद उसकी गाड़ी बिहार साइड से आ रही थी यहाँ डिलीवर करने के लिए। एंड दूसरा हमने 205 ग्राम ब्राउन शुगर पकड़ा अराउंड 15-20 दिन पहले। नेपाल के 2 लोग थे, वो आके डिलीवरी करने आ रहे थे इंडिया में। ये सारी घटनाएं लास्ट 10-8 दिन के अंदर की घटनाएं हैं। तो हम लोग का बेसिकली ड्रग्स को लेकर के एक प्रॉपर जो इन्फोर्समेंट को लेकर जो ड्राइव होता है हमारा वो चालू है। एंड हम रेगुलर बेसिस पे, और हम आशा करते हैं कि हमारे ट्रैक में कुछ और लोग भी हैं, आशा करते हैं कि जल्दी हम कुछ और लोगों को पकड़ पाएंगे। कल जो आपने रिकवर किया ये कितने का था कॉस्ट? ये बहुत एक्सपेंसिव नहीं बोलेंगे, 25 बॉटल जो है आपका कोडीन फॉस्फेट जो अच्छा खासा क्वांटिटी है, एंड दैट इज बेसिकली एनडीपीएस एक्ट के अंतर्गत जो हमारा क्वांटिटी होता है उसमें सफिशिएंट क्वांटिटी है इनको प्रोसिक्यूट करने के लिए। बट कफ सिरप का प्राइस एक्चुअली कम होता है, लेकिन हाँ हमने जो ब्राउन शुगर पकड़ा था उस सबकी कॉस्टिंग ज़्यादा होती है। तो ये चीज़ है, मतलब बेसिकली डिटरेंट इफेक्ट है कि यहाँ पर अगर आ रहे हैं लोग, तो लोग पता होना चाहिए कि पुलिस यहाँ पर सजग है एंड आप किसी को सप्लाई भी करते छोटा अमाउंट भी, वी आर ऑलरेडी लुकिंग इनटू इट। एंड अपार्ट फ्रॉम दैट यहाँ पर छोटे मोटे पेडलर्स हैं, उनका भी हम लोग काफ़ी मॉनिटर में रखे हुए हैं, टारगेट में रखे हुए हैं। एंड ये सारे लोग जो हैं सी को ये सब चीज़ों को लेके आ रहे थे, जहाँ से ला रहे थे, जिनके पास से ला रहे थे, उनको पकड़ना भी और बचा हुआ है हम लोगों को। तो हम लोग इन्वेस्टिगेशन क्रम में उनको ही पकड़ेंगे। सुनने में आया कि जो 3 लोगों के साथ और भी था वो फरार हो गया वहाँ से। नहीं, हम लोग 3 लोग ही पकड़ा है और इन्वेस्टिगेशन के दौरान और पूछताछ होगी और कौन आदमी इन्वॉल्व था इसमें। तो अगर आप इनसे और मिलेगा हम लोग को तो हम तो पकड़ेंगे। हमको तो 3 का खबर है। और गाड़ी भी सीज किया, एक गाड़ी सीज किया, मारुति वैन है उनका, मारुति वैन में लेके आ रहे थे वो सामान। तो आज तो कोर्ट में प्रोड्यूस कर रहे हैं? यस, कोर्ट में प्रोड्यूस हो रहे हैं। उसके बाद जब हमको रिमांड मिलेगा तो उसके बाद और इन्वेस्टिगेशन में हम लोग को डिटेल मिलेगा, और डिटेल के बाद हम उसमें बाकी और कौन इन्वॉल्व है इस केस में जो आप पूछ रहे हैं मेरे से, उनको भी उठाने की कोशिश करेंगे हम लोग। पब्लिक को क्या बोलना चाहिए? तो गाँव में पब्लिक को बस हम ये बोलना चाहेंगे कि हम लोगों ने बहुत एक्टिवली इन्फोर्समेंट ड्राइव चालू किया हुआ है। हमारे पास जितना इन्फॉर्मेशन है हम तो अपनी इन्फॉर्मेशन के बेसिस पे एक्ट करते ही है, लेकिन जो पब्लिक है, वी वांट पब्लिक टू बी आवर आइज एंड ईयर्स। अगर उनके पास कोई खबर है, दे आर फ्री टू इन्फॉर्म अस। एक्चुअली मैंने कुछ दिन पहले एक हेल्पलाइन नंबर चालू भी किया था, मे बी शायद सबको पता नहीं है वो। मैं आपको हेल्पलाइन नंबर हमारा जो है एनडीपीएस को लेकर के, कॉमन लोगों से मेरा यही अपील है कि हम लोग अपने इंटेलिजेंस नेटवर्क के बेसिस पे जो लोगों के अगेंस्ट एक्शन ले रहे हैं, डेफिनेट है कि आप लोगों का समर्थन मिलेगा तो और भी बेटर एक्शन ले पाएंगे। एंड वी रिक्वेस्ट यू ऑल टू बिकम आवर आइज एंड ईयर्स। तो उसलिए हम लोगों ने एक हेल्पलाइन नंबर चालू किया है 9147889048। ये खास करके हमने एंटी नार्कोटिक्स सब्सटेंसेज को सेल को लेकर के एक नंबर चालू किया है। इस पर आप व्हाट्सएप भी कर सकते हैं, हमें कोई इन्फॉर्मेशन देना चाहते हैं तो मैसेज भी कर सकते हैं कि कहीं किसी एरिया में कोई पर्टिकुलर आदमी इन्वॉल्व है या किसी एरिया में ज़्यादा समस्या हो रहा है, यू प्लीज़ लेट अस नो। आपकी जो इन्फॉर्मेशन है कॉन्फिडेंशियल रखी जाएंगी।
एंड डेफिनेटली उस पर एक्शन लेंगे हम। तो जितना ज़्यादा बेसिस पे हम इन्फॉर्मेशन देंगे, उतना बेटर तरीके से हम आप लोग को पहाड़ को ड्रग्स फ्री करने के लिए हम और बेटर एक्ट कर पाएंगे। आप लोगों से अनुरोध रहेगा हमको, मेरा हमेशा। जो 15 दिन में जो आप लोगों ने ड्रग्स रिकवर किया है, उतना अप्रोक्स कितना कॉस्ट हो सकता है? इसके पहले हम लोग अराउंड 141 बॉटल ऑफ कफ सिरप किया है, तो जो एग्जैक्टली मार्केट रेट जो था कफ सिरप का उसी रेट पे मिलता है। एंड अपार्ट फ्रॉम दैट लोग अराउंड 205 ग्राम लास्ट 10 दिन पहले किया रिकवर हमने। वो उसमें अराउंड वो 4 लाख के आसपास अमाउंट उसका था।